Hello students, I am Arsh, your class teacher of KG. I hope you all will be good student. Today I will teach you sound of vowel O. So let's read it. स्टूडेंट, आप लोगों ने वॉवल के बारे में पढ़ा। वॉवल कौन कौन से होते हैं? ए, ई, आई, ओ, यू। ये अंग्रेजी के 5 प्रमुख अक्षर हैं। स्टूडेंट, आप लोगों ने साउंड ऑफ वॉवल ए पढ़ा, साउंड ऑफ वॉवल ई, साउंड ऑफ वॉवल आई पढ़ा। आज पढ़ेंगे साउंड ऑफ वॉवल ओ। वॉवल ओ, वॉवल ओ को ओ पढ़ा जा सकता है, जैसे ओ एल डी, ओल्ड। ओल्ड मीन्स पुराना या बूढ़ा। ओ ए के ओक, ओक मीन्स बारूद का पेड़। जी ओ एल डी, गोल्ड। गोल्ड मीन्स सोना। ओ कैन आल्सो बी रीड ओ। ओ को लाइक इन ओ डबल एफ, ऑफ मीन्स बंद। ओ सी टी ओ पी यू एस, ऑक्टोपस। ऑक्टोपस मीन्स जीव। पी ओ टी, पॉट। पॉट मीन्स लोटा। साउंड ऑफ वॉवल ओ स्वर की ध्वनियाँ। डी ओ जी, डॉग। डॉग मीन्स कुत्ता। एच ओ पी, होप। होप मीन्स आशा। सी ओ टी, कॉट। कॉट मीन्स पलंग। एफ ओ एक्स, फॉक्स। फॉक्स मीन्स लोमड़ी। डी ओ डबल एल, डॉल। डॉल मीन्स गुड़िया। एम ओ पी, मॉप। मॉप मीन्स पोछा लगाना। एच ओ टी, हॉट। हॉट मीन्स गरम। जे ओ बी, जॉब। जॉब मीन्स नौकरी। टी ओ पी, टॉप। टॉप मीन्स लट्टू। एस टी ओ पी, स्टॉप। स्टॉप मीन्स रुकना। एक बार फिर से रीड करेंगे, आप लोग भी रीड करेंगे साथ में। वॉवल ओ को ओ पढ़ा जा सकता है, जैसे ओल्ड। ओल्ड मीन्स पुराना। ओक। ओक मीन्स बारूद का पेड़। गोल्ड। गोल्ड मीन्स सोना। ओ कैन आल्सो बी रीड ओ, लाइक इन ऑफ। ऑफ मीन्स बंद। ऑक्टोपस। ऑक्टोपस मीन्स जीव। पॉट। पॉट मीन्स लोटा। साउंड ऑफ वॉवल ओ। डॉग। डॉग मीन्स कुत्ता। होप। होप मीन्स आशा। कॉट। कॉट मीन्स पलंग। फॉक्स। फॉक्स मीन्स लोमड़ी। डॉल। डॉल मीन्स गुड़िया। मोप। मोप मीन्स पोछा लगाना। हॉट। हॉट मीन्स गरम। जॉब। जॉब मीन्स नौकरी। टॉप। टॉप मीन्स लट्टू। स्टॉप। स्टॉप मीन्स रुकना। एंड दिस इज योर होमवर्क, same as. Please complete your homework. We will meet tomorrow. Bye bye children. Take care you all and thank you.